वेलकम टू माय चैनल। मेरे चैनल टिप्स थिएटर में आप लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। तो दोस्तों आज फिर आपके लिए बिल्कुल नया वीडियो लेकर आई हूँ, तो चलिए देखते हैं उस वीडियो को। दोस्तों आज मैं आपके साथ काढ़ा बनाने का एक ऐसा वीडियो शेयर करने जा रही हूँ जो कि आपको अंदर से मजबूत करेगा और साथ ही साथ बीमारियाँ रहेंगी कोसों दूर। तो इम्यूनिटी को बढ़ाने में बहुत ही फ़ायदेमंद है और इसे आप एक बार पिएंगे तो 6 महीने तक आप बीमार नहीं होंगे। तो यहाँ पर मैंने ली है 1 छोटे चम्मच अजवाइन जिसके दाने इतने छोटे छोटे से दिखते हैं दोस्तों, परंतु गुणों का भंडार है। अजवाइन खाने से हमारा जो इंडाइजेशन या अपच जैसी जो बीमारी होती है वो बिल्कुल ही दूर हो जाती है। पेट दर्द, खट्टी डकार, एसिडिटी से हमें छुटकारा मिलता है और साथ ही साथ सर्दी, खांसी और वायरल जो फ्लू है उससे भी हमें राहत मिलती है। तो अजवाइन के जो दाने होते हैं दोस्तों, इनमें एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टी होती है। छाती में जमे हुए कफ से छुटकारा मिलता है। साथ ही साथ सर्दी और साइनस में ये बहुत ही राहत देती है। सिर दर्द में भी अजवाइन बहुत ही फ़ायदेमंद है। तो दोस्तों सबसे पहला जो हमारा इंग्रेडिएंट है अजवाइन, जो कि बहुत ही अचूक दवा है सर्दी, खांसी और बुखार से लड़ने के लिए। तो बस गर्म पानी हुआ और मैंने इसमें डाल दी है 1 चम्मच अजवाइन। अब आपको इसमें डालना है लौंग के तो बहुत से चमत्कारी फायदे हैं। शुगर के पेशेंट हो चाहे अस्थमा के पेशेंट हो, इन सभी में लौंग का इस्तेमाल किया जाता है। शुगर लेवल को कम करती है लौंग। तो 4 लौंग ली है। एंटीऑक्सीडेंट प्रॉपर्टी होती है, एंटीबैक्टीरियल, एंटीफंगल और सबसे मुख्य प्रॉपर्टी होती है इसकी एंटीसेप्टिक। तो यहाँ पर मैंने इस्तेमाल किया 4 लौंग का, जिसे कि हमें इस उबलते हुए पानी में डालना है। पेट दर्द जैसी समस्या से भी लौंग खाने से हमें आराम मिलता है। तो दोस्तों 4 जो लौंग ली हैं, आप चाहें तो कूट के भी डाल सकते हैं या फिर ऐसे ही आप डालकर पानी में उबाल लें। साथ ही साथ हमारा जो ब्लड सर्कुलेशन है उसे भी ये ठीक करती है और रक्त को साफ करने में तो बहुत ही अहम भूमिका निभाती है। हमारे इम्यूनिटी सिस्टम को बूस्ट करती है और किसी भी तरह के इन्फेक्शन से लौंग हमें बचाती है। तो आप देख रहे हैं लौंग अजवाइन बढ़िया पानी में उबल रही है। अब इसमें मैं डालूंगी कम से कम 4 से 5 काली मिर्च। मसालों का राजा है। आयुर्वेद में बताया गया है कि जो काली मिर्ची होती है वो रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाती है, हमारे इम्यूनिटी सिस्टम को बूस्ट करती है। यदि हमारी रोग प्रतिरोधक क्षमता अच्छी होगी दोस्तों तो हम जल्दी बीमार नहीं पड़ेंगे। किसी भी तरह का वायरस का इन्फेक्शन हमें छूने नहीं पाएगा। इसलिए हमें अपने शरीर को मजबूत रखना जरूरी है। तो काली मिर्च में बहुत ज़्यादा मात्रा में विटामिन सी होता है और इस समय तो हमें भरपूर मात्रा में विटामिन सी युक्त चीज़ों का सेवन करना है। साथ ही साथ जो लौंग होती है दोस्तों, काली मिर्ची जो होती है वो कब्ज होने से रोकती है, बाहरी किसी भी तरह के संक्रमण से हमें बचाती है। एंटीबैक्टीरियल गुण होते हैं काली मिर्च में, वजन तो कंट्रोल करती ही है। साथ ही साथ इसमें मैं डालूंगी दोस्तों कम से कम 10 से 15 मैंने तुलसी की पत्तियां ली हैं। तुलसी में बहुत ज़्यादा मात्रा में विटामिन और न्यूट्रिएंट्स पाए जाते हैं। कैल्शियम, आयरन, विटामिन ए, विटामिन बी, विटामिन सी होते हैं और साथ ही साथ जो मुख्य चीज़ है इसमें जो होता है वो है ओमेगा 3। एक आयुर्वेदिक औषधि है तुलसी की पत्तियां, तुलसी का रस। तुलसी का रस खाने से या पत्तियों को खाने से दोस्तों कोई साइड इफेक्ट नहीं होता है। जड़ से खांसी को खत्म करती है तुलसी। कफ निवारक होती है। छाती में जमे हुए बलगम कफ को दूर करती है तुलसी की पत्तियां। तुलसी का रस पेट की जलन को खत्म करती है तुलसी की पत्तियां। एंटीबैक्टीरियल प्रॉपर्टी होती है दोस्तों। साथ ही साथ तुलसी एंटीसेप्टिक भी होती है। जो प्रतिदिन तुलसी की कुछ पत्तियां खाते हैं वे कभी भी बीमार नहीं पड़ते हैं। साथ ही साथ इस काढ़े को बनाने के लिए मैंने एक बड़ा टुकड़ा लिया है अदरक, जो कि हमारे डाइजेशन में, हमारे पाचन संबंधी बीमारियों को दूर करने के लिए रामबाण है। हमारे इम्यून सिस्टम को मजबूत बनाता है, दर्द निवारक होता है और बहुत सी बीमारियों से अदरक हमें बचाता है। यदि हमारा डाइजेशन अच्छा होगा तो 100 बीमारियां हमसे दूर रहेंगी। कोलेस्ट्रॉल लेवल को कम करता है अदरक। हाई ब्लड प्रेशर को कम करता है। साथ ही साथ अदरक का रस लेने से, अदरक खाने से जी मचलाना भी कम होता है। सर्दी, खांसी, बदन दर्द से राहत देता है अदरक।
तो बस इतनी चीजें मैंने इस काढ़े में डाल दी है और कम से कम आपको 5 से 7 मिनट तक अभी हल्दी नहीं, अभी स्लो फ्लेम पर इसे उबालना है ताकि सभी चीजों का अर्क इसमें अच्छी तरह से आ जाए। और अब इसमें हम डालेंगे मुख्य इंग्रेडिएंट, इसका है हल्दी। हल्दी जो कि एंटीसेप्टिक होती है, स्वाद व रंग को तो बढ़ाती है, ये खाने के सौंदर्य में इस्तेमाल किया जाता है। और जो लोग रोज हल्दी खाते हैं दोस्तों, उन्हें खाना बहुत अच्छी तरह से डाइजेस्ट होता है, हजम होता है। एंटी फंगल, एंटीऑक्सीडेंट और एंटीसेप्टिक गुण होते हैं हल्दी में। हल्दी बहुत ही गुणकारी है, हमारे शरीर के सभी विषैले तत्वों को शरीर से बाहर निकालती है, हमारे इम्यून सिस्टम को मजबूत करती है हल्दी, और साथ ही साथ बीमारियों से लड़ने में बहुत ही सहायक है। किसी भी तरह की खांसी हो उसे वो जड़ से समाप्त करती है। तो ये हमारा गर्मा गर्म काढ़ा बनकर बिल्कुल तैयार है। इसे आपको रात के समय सोते समय लेना है दोस्तों। एक छोटे ग्लास भरकर आप इसे लें, गरम गरम लें, जैसे कि हम चाय पीते हैं बिल्कुल वैसे ही आपको सिप करते हुए ही इसे लेना है। यदि आप इस काढ़े को रोज रात को लेते हैं दोस्तों, कुछ दिन अभी लें, इस बढ़ते हुए वायरस इन्फेक्शन को देखते हुए कुछ दिन आप इसे लें, आप खुद देखेंगे कि कोई भी बीमारी आपको छूने नहीं पाएगी। आप महीनों तक के बीमार नहीं होंगे यदि आप इस काढ़े को लेंगे। सभी हमने बहुत ही लाभकारी चीज़ों का इसमें इस्तेमाल किया है। तो दोस्तों अपने इम्यूनिटी सिस्टम को बूस्ट करें, रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाएं। शरीर अच्छा होगा आपका, अगर अंदर से अच्छा होगा तो कोई बीमारी आपको छूने नहीं पाएगी। तो इसे काढ़े को जरूर बनाएं। तो दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो आपको करना है लाइक, साथ ही साथ मेरे चैनल टिप्स थिएटर को यदि सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर करें। साथ ही कमेंट करके जरूर बताएं कि मेरा ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगा।